हंस पक्षी देखने में शांत होते हैं और पानी पर बहुत धीरे धीरे तैरते हैं, लेकिन हवा में 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकते हैं। हंस की गर्दन बगले की तरह लंबी और सुराहीदार होती है। हंस का जीवन काल लगभग 20 से 30 साल तक होता है। नर हंस को कोब कहा जाता है और एक मादा हंस को पेन कहा जाता है। हंस के बच्चे को सिग्नेट कहा जाता है। हंस जमीन और पानी दोनों पर सो सकते हैं। वे एक पैर पर खड़े होकर जमीन पर सोते हैं।